इकराम। अल्लाह अपनी मखलूक को सलामत रखता है। He is the one who provides safety and security. इस्लाम का वर्ड भी सलाम से आया है, which means peace. मुसलमान जब एक दूसरे से मिलते हैं तो एक दूसरे को सलाम करते हैं। जिंदगी में आप जब भी परेशान और बेसुकून हो तो कुरान की ये बात याद रखिए कि बेशक अल्लाह की याद से दिल सुकून पाते हैं।